बिजनेसेस उन फैमिलीज में ज्यादा आगे बढ़ा जिनकी फैमिली हमेशा ज्वाइंट रही। एक भाई सेल्स एंड मार्केटिंग देख रहा है, कोई बहन उसके ऑपरेशंस देख रही है, उनके फादर कंपनी की ओवरऑल मैनेजमेंट देख रहे हैं। उन लोगों के बीच में ट्रस्ट होता है और वो लोग परिवार को आगे बढ़ाने के लिए पूरी इच्छा से मेहनत करते हैं। मिडिल क्लास लोग मिडिल क्लास क्यों रह गए? क्योंकि मिडिल क्लास के जो लोग होते हैं ना, वो बड़े लेग पुलिंग वाले लोग होते हैं। वो दूसरे को आगे बढ़ते हुए देखते हैं ना, तो जलन भरे कमेंट करते हैं और वो नहीं चाहते आपस में फैमिलीज ग्रो करें। और यही एक कारण है कि वो लोग तरक्की नहीं कर पाए। यदि आप मेरी बात से सहमत हो तो अपने परिवार को ये वीडियो शेयर करना, ताकि आप सारे लोग ज्वाइंटली कुछ मजबूती से कर पाओ और आगे बढ़ो।